ये देखिएगा दोस्तों, बाइक जो है अपनी स्टार्ट हो गई और इसके अंदर से साउंड सुनिए। ये जो बेरिंग है इसका पिछले हिस्से का, ये जैसे आप देख पा रहे होंगे ये टूट चुका है। इसकी वजह से दोस्तों इंजन के अंदर से साउंड आ रहे थे। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज हमारे पास है हीरो स्प्लेंडर प्रो बाइक। इस बाइक के इंजन के अंदर से दोस्तों बहुत ही ज्यादा खड़खड़ाहट की आवाज आ रहे हैं। तो दोस्तों चलिए पहले मैं बाइक को स्टार्ट कर लेता हूँ और इसकी आपको साउंड सुनाता हूँ। चलिए बाइक को स्टार्ट करते पहले। ये देखिएगा दोस्तों, बाइक जो है अपनी स्टार्ट हो गई और इसके अंदर से साउंड सुनिए। थोड़ा मैं आपको अच्छे से साउंड सुना दूँ। ये देखिएगा किस तरह से इसके इंजन में से साउंड हो रहा है। और दोस्तों इसका जो इंजन का काम है, यानी कि 1.5 महीना हुआ है इसके इंजन में काम, और किस तरह से इसके अंदर साउंड आ रहा है जैसा आप ये सुन पा रहे होंगे दोस्तों। तो आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा क्या इस इंजन में किस चीज़ की प्रॉब्लम है और किस वजह से ये जो इंजन है आवाज़ कर रहा है, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो चलिए पहले मैं इसकी जो टेबिट है वो खोल के उसकी क्या कंडीशन है आपको दिखलाता हूँ। तो दोस्तों अपनी स्प्लेंडर प्रो के टेबिट कवर ओपन हो चुके हैं और ये देखिएगा टेबिट के इसके अंदर जो है वो ठीक है, जो अपना टेबिट है पूरा अंदर नहीं जा रहा। पर इसका जो नीचे वाला टेबिट है मैं आपको इसकी कंडीशन दिखा दूं। ये देखिएगा इसका जो टेबिट स्क्रू होता है फुल टाइट है दोस्तों, ये पूरा अंदर बढ़ गया है, फिर भी इसके अंदर इतनी पिले आ रही है। देखिए आप देख पा रहे होंगे दोस्तों इसके अंदर कितनी पिले आ रही है। इस टेबिट की वजह से दोस्तों जो अपनी बाइक है इसके इंजन के अंदर से साउंड आ रहे हैं। तो दोस्तों जो नीचे वाला अपना ये रोकर है इसके अंदर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, इसका बेरिंग टूट गया है, फिर कुछ ना कुछ इसके जो नीचे वाला ये रोकर है इसके अंदर प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इस बाइक का हम पहले हेड खोलेंगे और आपको इसका रोकर निकालेंगे और आपको इसकी क्या कंडीशन है वो आपको दिखाते हैं। तो जल्दी से इसका हेड खोल लेते हैं और आपको इसकी क्या कंडीशन है नीचे वाले रोकर की वो आपको हम दिखाते हैं। तो फाइनली दोस्तों जो अपनी बाइक का हेड था ये स्प्लेंडर प्रो का, ये हमने ओपन कर रखा है। हेड के दोस्तों जो दोनों रोकर होते हैं हमने निकाल रखे हैं। ये देखिएगा इसका टेबिट चेक करिए दोस्तों कितना अंदर है, और दोस्तों इस वाले का चेक करिए दोस्तों कितना अंदर है। ये देखिएगा इसका जो है कुछ ज़्यादा ही अंदर जा रहा है, इसका एकदम ठीक है। तो दोस्तों इसमें क्या ख़राब होता है वो भी आपको मैं बताता हूँ। इसका जो ये बाहर वाला बेरिंग होता है दोस्तों, ये वाला ये बेरिंग कट जाता है। ये देखिए इसके अंदर बिल्कुल भी पिले नहीं है, और जैसे इस वाले को चेक कर रहे हैं देखिए इसके अंदर कितनी पिले आ रही है। ये चेक करिए, आप देख पा रहे होंगे दोस्तों कितनी ज़्यादा पिले आ रही है। यानी कि ये जो बेरिंग है रोकर का, ये जो बेरिंग है बिल्कुल ख़राब हो चुका है। इसकी वजह से दोस्तों अपना टेबिट जो फुल टाइट करने के बाद भी इसके अंदर टेबिट के अंदर पिले आ रही थी दोस्तों। ये सिर्फ यही वजह है, इसका जो बेरिंग है ख़राब हो चुका है। इसकी वजह से जो अपनी स्प्लेंडर प्रो है इंजन के अंदर से बहुत ही ज़्यादा साउंड आ रहे हैं खड़खड़ाहट के। तो दोस्तों हम सिर्फ इसको नया डालेंगे और दोस्तों अपनी बाइक के जो इंजन के साउंड है एकदम मक्खन हो जाएंगे, बाइक एकदम सुन चलेगी। ये जो अपना रोकर है एकदम ठीक है, ये वाला इसके अंदर हम रोकर डालने वाले हैं। और इसके जो ख़राब रोकर है इसकी कंडीशन देखिए बेरिंग की कितना बेकार हो चुका है। तो चलिए इसका हेड हम जल्दी से फिट कर लेते हैं। दोनों रोकर इसके डाल के बाइक में लगाएंगे और बाइक के आपको साउंड सुनाएंगे। तो दोस्तों हेड के अंदर हमने रोकर डाल दिए हैं जैसे ही आप देख पा रहे होंगे दोस्तों। चलिए इस हेड को आप फिट करते हैं जल्दी से और बाइक को स्टार्ट करेंगे और इंजन के आपको साउंड सुनाएंगे दोस्तों। जो इंजन के साउंड है कितने बेहतरीन एकदम मक्खन जैसे साउंड हो जाएंगे। तो चलिए इसको जल्दी से हम फिट कर लेते हैं और आपको इसके साउंड सुनाते हैं। तो फाइनली दोस्तों अपनी स्प्लेंडर प्रो का हेड के अंदर दोस्तों हमने ये रोकर डाली है। इसकी वजह से इंजन के अंदर से बहुत ही ज़्यादा खड़खड़ाहट के साउंड आ रहे थे। तो दोस्तों अपनी जो बाइक है बिल्कुल एकदम सुन हो गई है, मस्त हो गई है, मक्खन की तरह आवाज़ आने लगी है इसकी। तो चलिए पहले बाइक को मैं स्टार्ट करता हूँ और इसके इंजन के साउंड सुनाता हूँ। तो बाइक में लगाते हैं किक और आप इसके इंजन के साउंड सुन पा रहे होंगे। देखिए दोस्तों जो ये बाइक है वो स्टार्ट हो चुकी है। ये देखिए बिल्कुल जो बाइक है एकदम सुन हो गई है जैसा आप सुन पा रहे होंगे। तो दोस्तों मैं आपको बाइक की आवाज़ अच्छे से सुनाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिएगा इंजन के साउंड कितने बेहतरीन साउंड हो गए दोस्तों, जैसा आप सुन पा रहे होंगे दोस्तों कितने बेहतरीन साउंड हो गए इसके। बाइक जो है एकदम सुन हो गई है, साइलेंट बाइक हो गई है जैसा आप सुन पा रहे होंगे। तो दोस्तों मेरा यही कहना है जब भी आप अपनी बाइक के अंदर काम कराएं अच्छे मिस्त्री से कराएं और ओरिजिनल ही पार्ट डलाएं, क्योंकि अच्छा मिस्त्री और ओरिजिनल पार्ट जब भी बाइक जो होती है अपनी परफेक्ट तरीके से सेट हो पाती है, बाइक लॉन्ग टाइम के लिए सही हो जाती है। तो दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी छोटा सा कमेंट करके जरूर बताना है। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों वीडियो को शेयर करना ना भूले। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।